आम आशावादी आपण तो महानदी सिस्टम आसला गोटे ये को सुवर्णरेखा 2-3 दिन भितर भी आसो बोले आम आशावादी सर गोटे म्यांमार ये गोटे घूर्णिबल सृष्टि होती कहूँ वर्षा आगुक हम किसी सजाग अच्छा आमर आईएमडी रिपोर्ट अनुसार आम सजाग अच्छु आईएमडी रिपोर्ट को देखिक आम भी माने आकलन करुँ कौन करवा कौटे कौन हम से विषय में आम प्रस्तुत आपणकर 7टा घाई होती गोटे हूँ से मकरा आउ राजुआर गोटे होती पाइकार गोटे होती आउ 2टा घेरी होती लुणार गोटे घेरी आ गोटे कि घेरी से गोटे 13 घेरी हाँ एमती सब जगह कम आरंभ हम चलला रिपेयर कर टेम्पोरारी रिस्टोर कर आग एवं आम टेम्पोरारी रिस्टोर करूँ नवेम्बर मसरे आगे परमानेंट रिस्टोर हम हाँ टेम्पोरारी आगे 1.5 मास वर्षा अच्छी ना।